नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपको अपने एक डिवाइस माइक्रोफोन डिवाइस के बारे में आपको बताना चाहता हूं, जो मैंने ऑनलाइन ऑर्डर की थी। बहुत से लोगों को मेरे वीडियो में आवाज़ की थोड़ी दिक्कत आ रही थी, उसके लिए मैंने अपना एक माइक ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन। तो आज मैं उसकी अनबॉक्सिंग आपके लिए कर रहा हूँ। तो देखिए, वैसे पैकिंग तो बहुत अच्छी है। ये मेरे को मिला कम, ज़्यादा महंगा तो नहीं बट ठीक ही है। इसका प्राइस लगभग 250 के अराउंड है। तो देखिए, इसमें कुछ लिखा नहीं है, अंदर शायद बिलिंग में होगा। तो देखते हैं अंदर। वैसे पैकिंग फ्लिपकार्ट की काफ़ी अच्छी है। तो देखते हैं ओपन करके। ये देखिए, पैकिंग तो बहुत अच्छी है इसकी। इसका जो कवर है जिपर के साथ है। तो देखते हैं अनबॉक्सिंग करके। ये देखिए इसकी पैकिंग तो अच्छी है इसकी। देखते हैं अंदर से क्वालिटी किस तरह की है इसकी। ये देखिए, माइक क्वालिटी तो वैसे अच्छी है, मीडियम सी, ज़्यादा हाई फाई भी नहीं है, बट शुरुआत के लिए तो मेरे लिए काफ़ी है ये। अब इसकी वायर देखते हैं कितनी लंबी है। तो ये देखिए, लगभग ठीक है। ब्लॉगिंग के लिए तो मेरे लिए ठीक है, काफ़ी है मोबाइल के लिए। ये देखिए, इसमें एक क्लिप लगा हुआ है, कॉलर माइक। ये देखिए, काफ़ी अच्छा है। चलो इसकी टेस्टिंग भी करते हैं हम। तो देखते हैं। A few moments later. हाँ तो दोस्तों, मैंने माइक को अपने कॉलर में लगा दिया है। अब आपको जो मेरी आवाज़ आएगी वो इस माइक के थ्रू आएगी। तो आपको पता लग ही रहा होगा इस क्वालिटी के इस माइक की। तो आज के बाद मैं अब इसको यूज़ करूँगा ब्लॉगिंग के लिए, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, वॉइस का कोई इशू ना हो। तो इसके लिए मैंने इसको परचेज़ किया है। तो आगे मैं आपको नई नई वीडियो के साथ मिलता रहूँगा। आपके लिए जो भी मेरे से हो पाएगा मैं उतना करूँगा। अपने लिए नई नई वीडियो जो है मैं बनाने की कोशिश करूँगा, जो कि आपको भी अच्छी लगे और नई नई वीडियो आपको मतलब टाइम टू टाइम अपडेट मिलती रहे। तब तक के लिए अब मैं आपसे अलविदा लेता हूँ। मिलते हैं अगले ब्लॉग में। नमस्कार।